पान को ना ना वो निकल दी छूट दिया अच्छा अपने आप आने की नहीं ये अपने आप छूट दिया जल ले जो करेंगे है ना बस बस भाड़िया भूख लगी थी बस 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 होली थी कुछ होली थी ये चले सीधा तेरे पैर नाल पानी आला भाई चाड़ वहां जरा थी सी पानी सटा है पानी सटे जान को जाल बाग बुआ पता ही दे हमें तो एक दवाई नहीं तो लाऊं और सटे ना पिया सट्टी में कैसे बाहर वाली है कैसे अंदर वाली है ये री ना हो सीता ये री तो खड़ी है ना वो पटनी है ना ये शेर से लगी है इकट्ठे ये लकड़ तो फायदा पीछे और तो वो जोर लगी चिड़िया वगैरह कितना है ये ईशा थिगड़ी है ना बिया चिड़िया कितना है ना बाहर नहीं मेरी शक्ल ना है ना जरा से ना चिल्ला दिया तो मेरा फोटो ना आवे अल्लाह दी बंदी मान जगह चंद कल्याण चंद जमीन आसमान दा पार के कुर्बानी दे मुद्दे मान तो कोई लिफ्ट नहीं करे ना बस जो खाल जो देवे तुम्हारे वाला मुक्ति चाहे दे मंदा
Poszkuję na pchanie, poszkuję na pchanie. Ini dua nih tak. जी आई को आको सटी से दवाई मार वाला मुझे ना लसा के दवाई बाहर ना आवे अपना ध्यान करे नहीं है ये जान है ना ये. बस नहीं है हमारी बात. मेरा अंदर खड़ा जाए ना होगा सुराख सही है. जी सुराख खुला नहीं है. सुराख सही खुला होना चाहिए. angle जो नहीं मान सकती तो सादा angle वही है दवाई syringe नहीं मान सकती मुझे अच्छा तो संभालने होते से मुझे और मैं शायद तो संभालने होते से तो सांगे वाला चीरा चीरा देख सुराख वाला तेज होती है बंद सुराख है देना पे सुनता. ये देना तो ना. लंबी लंबी हो गए पोषक जाता है. बंद करेंगे भाई तो ये अपने हाथ से दे. जी कब तक विषय में रखता हूँ देख.
के तो नहीं मान सकती पायोडी ना बस जी इन दिनों कपड़े देना रही हो रेल देना ना जी यार चीरे देने तो उसमें जरूरत कहानी ना ना इतना जरूरत है नहीं बस उतने खतरा देखना है रोड़ी तो रोड़ी को खतरा महंगा कराने हैं तो सारे परो के भरीज की आसी है बंद की वजह हाँ भरीज करना सी ते बंद की सी पट्टी में घटती नहीं आती जी हाँ जी तो कहानी बारो कुछ पार है सही पर वो अपने घट नहीं आई हो जी हाँ उसमें क्या रहती है असी का वो देखो सुंगड़ी खड़ी है ऐसा नरम कपड़ा इस्तेमाल करने जो असा दे मवाद को न पीड़ आवे खुला कपड़ा स्मेल जो आंदी है आगे तो फ्रेंच नाल साथ गिनते हैं वो तो ईशा कहानी वो तो इन कपड़े में मैं पहना था अच्छा अंगल तो वेंदी है अंदरों जी अंदर अंगल तो वेंदी है न वेंदी है पहले ऐसा बहुत ट्राई कीते मैं पूरी अंगल ले चुका और चीरा रे बोड़ा फैकी में ना चिरा कहने में देता तो ये वजह नहीं सकता जो हाथ सही कहना पड़ता तो फल करी साफ है उधर अंदर जरा दिखा है सोई ना छट दवाई वेंदी ना अंगल सही थे कहना या दी तो है इतना ते होना पाए इनको पूछ को यार उठते चल मुझे कर लेंदा जना ये हम बना के हाले के शुरू की थी देखो तो इथा करना शुरू कर दे इमे देखो चिरा को हैं ना चिरा इथे ही देने आधी तो देंगे पर इधर अपने लेंदा करना
वो लाते थे पर फरने लाते थे यार फरने लाते थे ये चिंगड़ी चावा सामने आना क्या एक मिनट वो कितना महीने बात है कितना महीने सामने साथ अल्लाह दी बंदे कितना महीने वो ये लूडो है हाँ भाई जाओ बस ठीक है सामने साथ है सजे थे बेदा कहानी वेदा खड़े बेदा बिया जना दे मिक्स रे अल्लाह पर सलाम लगा गए लगा गए कुत्ते साइकिल खड़ा है से या पर एक साइड से ना पाए आ डॉक्टर डॉक्टर नहीं अच्छा अल्लाह बस उतले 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 ना गाना जी पूरे ने कहानी में पर जितने तो सब कुछ जी बस और नशा बस ब्लेड कितना है सीना बड़े डॉक्टर चार ही मार हाँ और नशा ही को आया खड़े हो ये है हैं एंड पे जा हाँ एंड ते लामस्ते कपड़ा दा बूढ़ा चाने पता लगा गया इसमें तो यूं ही कीता थे बस इतना बढ़िया खड़े था वो ना दी कशी खाएंगे भाई पहुंच सकते हो अपनी छोटी छोटी अपनी आई ना ये पता चलना था मत करने पर दे मेरा पास दे तारो पास हाँ देना बस आप तो चिकन
इनका कनेक्शन सही है। खेलते हैं। Bông bịch thật là tất là gì? Ôi chúng chân là chỗ cái chỗ giờ cho nó giờ có bao nhiêu थोड़ा छोड़ belum kerja partai meh yang lekar kerja keras ठीक है बूढ़ा पता खड़ा जी ये हाँ देख। की है अच्छा मकोड़े खड़े फिर मकोड़ी चिट्ठा खड़े ये कपा रहे हैं 3-4 लोड चला रहे हैं पीले चलो तो खाता हम लोग सुन ले पाऊंगा ये ड्यूटी बोलता है